शेर पानी की तलाश में निकला था, लेकिन तभी उसकी नजर एक गैंडे पर पड़ती है। लेकिन ये साला कर क्या रहा है यहाँ पे? क्या माल है यार। थोड़ी देर में शेर तालाब के पास पहुंच जाता है और अपना मुंह आगे करके पानी पीने लगता है, लेकिन तभी वो गैंडे को देखता है। नहीं सारुण के यहाँ कुछ तो गड़बड़ है, जरूर कोई ना कोई गड़बड़। शेर का इतना फट चुका था कि उससे पानी तक पिया नहीं जा रहा था। क्या रे भिख मंगिया, क्या देख रहा है? अरे दादा रे, गया कहाँ? कौन है रे? ताने कुत्ते, क्या जुल्म है बाबू। क्या हो गया तुम्हें? आप भी ठीक करके देता हूँ। बाप रे, तुम मुझे छोड़ के मत जाना। और जाकर एक चट्टान के पीछे छुप जाता है। साले को छोड़ूंगा नहीं। पीछे देखो पीछे। बाबू तू फिर आ गया। क्या करूँ मैं इसका? शेर गैंडा से बचने के लिए पेड़ पर चढ़ जाता है। बेटा नीचे आओ, बेटा नीचे आओ। गैंडा शेर को लेकर इतना सीरियस था कि उसे पाने के लिए पेड़ पर चढ़ जाता है। नहीं। खत्म। शेर हफ्सी गैंडा से बचने के लिए लकड़ी में आकर छुप जाता है। लेकिन एक सेकंड, मुझे कैसे भी करके निकाल मेरे भाई, मैं फंस गया हूँ यहाँ। शेर जैसे ही उल्टे पांव लकड़ी से बाहर निकलता है, बाप रे, बाबू। गैंडा से थक हार कर शेर सुसाइड करने के लिए आता है, लेकिन हिम्मत नहीं जुटा पाता। तभी वो देखता है कुछ कौवे ओलंपिक में गोल्ड मेडल लाने की तैयारी कर रहे हैं। हे प्रभु। शेर किसी तरह मर मुरा के पहाड़ के ऊपर आता है और नीचे देखता है तो वही गैंडा शेर को पाने के लिए पहाड़ के ऊपर चढ़े जा रहा था। क्या करूँ मैं इसका? क्या करूँ? और एक चट्टान को गेंडे के ऊपर फेंकता है, लेकिन गेंडा बच जाता है। अब देख तू, अब तू गया बेटा। और एक चट्टान को फिर से गेंडे के ऊपर फेंकता है, लेकिन गेंडा नीचे जाने के बजाय उल्टा ऊपर आ जाता है। स्वागत तो करो हमारा। ऐसा मत करो मेरी जान। नहीं। और मैं आसमान की ऊंचाइयों में। तुम मुझे छोड़ के मत जाना। बाबू। शेर को खतरे का जरा भी अंदाजा नहीं था और जैसे ही उठता है, लोमड़े के अंदर बाहुबली की शक्ति आ चुकी थी। ठीक है भाई, मैं चलता हूँ। ओके। साले को छोड़ूंगा नहीं। इतना बोलकर शेर लोमड़े का पीछा करता है। इधर लोमड़ा भूतिया मुकुट का जादुई पानी पी लेता है। ये हुई ना बात। चल। नहीं सारुण के यहाँ कुछ तो गड़बड़ है, जरूर कोई ना कोई गड़बड़। शेर को भूतिया मुकुट देखकर कुछ समझ नहीं आ रहा था। बाप रे, ताने कुत्ते। अरे दादा रे, अजीब जानवर है। क्या रे भिख मंगिया, क्या देख रहा है? कैसी लगी? आगे स्वाद। गया कहाँ? शेर भागकर आता है और जल्दी जल्दी पेड़ पर चढ़ने लगता है। बेटा नीचे आओ, बेटा नीचे आओ। बाप रे। शेर ने कसम खा रखी थी कि आज वो पेड़ से नीचे नहीं उतरेगा। नहीं। अरे नहीं भाई। उधर शेर पीछे से निकलकर शेर भागकर वही जादुई मुकुट के पास आ जाता है और अपने दिल पर पत्थर रखकर पानी को पी लेता है। शेर अपने बदला के लिए दबे पांव सुअर के इलाके में आता है। साले को बम से उड़ा दूंगा एक बार हाथ में आ जाए तो। शेर जल्दी से चक्की के पीछे छुप जाता है और देखता है तो सुअर नशे की गोलियां ठूंस रहा था। बाप रे, बड़े खतरनाक लोग हैं। शेर जल्दी से भागकर चक्की के ऊपर चढ़ जाता है। अरे मुझे चक्कर आने लग गया अब। साले को छोड़ूंगा नहीं। शेर बहुत हिम्मत जुटाकर किसी तरह उठता है और देखता है तो सुअर अपनी ताकत से अपना हुलिया चेंज कर लिया। नहीं। बच गया साला। अब देख तू, अब तू गया बेटा। आसमान की ऊंचाइयों में। आज मैं मर गया भैया। मुझे कैसे भी करके निकाल। मम्मी रे। शेर का मजा लेने के लिए सुअर पहले से ही मौजूद था, लेकिन सुअर अभी भी नशे में था और उसे जरा भी अंदाजा नहीं था कि उसके सामने शेर है। बेचारे शेर को जिंदगी भर अब ढबरी में ही गुजारना है। ये भगवान। पीछे देखो पीछे। क्या नजारा है, क्या माल है यार। शेर देखने के लिए खाई में उठता है छोड़ूंगा नहीं इसको मैं। और एक चट्टान पर जाकर खड़ा होता है। कहना क्या चाहते हो? बाप रे। इधर जिराफ मटकते हुए जा रही थी, इसके पीछे शेर भी मटकते हुए आ रहा था, पर शेर कूदकर एक चट्टान के पीछे छिप जाता है। आ गई माल आ गया। लेकिन जिराफ को कुछ शक होता है, इसलिए वो खत्म। साले को बम से उड़ा दूंगा एक बार हाथ में आ जाए तो। और मैं आसमान की ऊंचाइयों में। इधर शेर घात लगाए बैठा था। मेरा बाबू क्या कर रहा है? ये सुनकर शेर जिराफ के ऊपर लिपट जाता है। तभी शेर देखता है सारे बतख पानी को छोड़कर जमीन में तैर रहे हैं। ये सब क्या देखना पड़ रहा है?